कार के इंजन कंट्रोल सिस्टम में आने वाले कुछ ट्रबल कोड ऐसे होते हैं जो गाड़ी की स्टार्टिंग को रोकते हैं। ये कोड्स कार के इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर के जरिए ज़ख़ीरा होते हैं और इन ट्रबल कोड्स का अंदाज़ा आपके मीटर में आने वाले चेक लाइट साइन से होता है। हम बात करते हैं चंद आम ट्रबल कोड्स के बारे में जो अमूमन गाड़ी में नजर आते हैं। P0300 ये कोड ऐसे इशारा करता है कि इंजन की तार कारकरी में कुछ मुश्किल हो सकती है, कि इंजन के प्लग वायर्स या स्पार्क प्लग्स खराब हो या इनकी टाइमिंग गलत हो। P0128 ये कोड इंजन के हीट अप होने का इशारा करता है। P0562 ये कोड इशारा करता है कि बैटरी के वोल्टेज कम हो सकते हैं, जो कार के कंप्यूटर एक्स को मुनासिब तरीके से काम करने की इजाज़त नहीं देते। P0442 ये कोड इशारा करता है कि फ्यूल सिस्टम में कुछ खराबी हो सकती है, जैसे कि फ्यूल पंप या फ्यूल लाइन में कोई इशू हो। P0505 ये कोड से हमें इशारा करता है कि एयर इनटेक सिस्टम में कोई मुश्किल हो सकती है, जो कि इंजन की मुकम्मल कारकर्दगी पर असरअंदाज होती है। ये तमाम ट्रबल कोड्स रीडिंग डिवाइस के जरिए हासिल किए जा सकते हैं। इनके मुताला से आपको इस कार की कैसी मुश्किल हो सकती है इसका अंदाज़ा लगाया जा सकता है। इन तमाम कोड्स के आने की वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं होती। इन तमाम कोड्स के आने से गाड़ी की स्टार्टिंग में मसला आ सकता है। तो ये था आज का टॉपिक। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। फ़िलहाल के लिए खुदा हाफिज़, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में।